मध्य प्रदेश में बारिश का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं अब थोड़ी सी बारिश के कारण बाढ़ जैसे हालात बनना आम बात हो गई है। ऐसा ही एक नज़ारा कालापीपल तहसील के खोखरा कला में देखने को मिला, जहां रविवार को तेज हवा के साथ हुई बारिश के कारण पूरा शहर जलमग्न नजर आया। मध्य प्रदेश में इस साल ज्यादा बारिश होने के कारण जहां नदी नाले पानी से लबालब हैं, वहीं भारी बारिश के कारण प्रदेश में कई तालाब फूट गए हैं, जिसके कारण अब हल्की बारिश ही लोगों के लिए मुसीबत बनती जा रही है। शाजापुर जिले में नंदनी नदी में अत्यधिक पानी होने के कारण अब थोड़ा सा भी पानी बरसता है तो पानी पुलिया के ऊपर से गुजरने लगता है, जिससे स्कूली बच्चों सहित आम लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अभी कहाँ से आ रहे हैं आप लोग? कहाँ जाते हैं स्कूल? आगखेड़ी जाते हैं। तो अभी यहाँ पर काहे के लिए खड़े हुए हैं? अभी नदी पूरे इसलिए खड़े हुए हैं, जब नदी उतर जाएगी तब घर जाएंगे। इसके बाद में घर जाएंगे। अभी जब तक पानी नदी में रहेगा जब तक जा नहीं पाएंगे। चलिए ठीक है। गौरतलब है कि पूरे मध्य प्रदेश सहित शाजापुर और सीहोर जिले में जोरदार बारिश हुई है, जिसके कारण अभी भी लोगों की जीवन रेखा पटरी पर नहीं लौटी है। कालापीपल से अनवर खान की रिपोर्ट।